बमीम् अलकम दोस्तों दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खरीत से होंगे तो दोस्तों आज जो मैं आपके लिए कमल लेकर हाजिर हुआ हूँ ये है चंद ज़रूरी बातें हैं जिनका हर आमिल को इलम होना चाहिए और हर आमिल के लिए इन बातों का जानना बहुत ज़रूरी है अगर कोई भी आमल इन बातों पर अमल नहीं करता तो वो कोई भी अमल कर ले उसका कोई भी अमल कामयाब नहीं होगा आमल के लिए अमल पढ़ते वक्त इन बातों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है बग़ैर इसके अमल बेअसर साबित होगा तो आए देखते हैं वो कौन सी बातें हैं जो आमिल को ज़रूर मालूम होनी चाहिए तो जब किसी हाजत के लिए कोई अमल पढ़ा जाता है तो अक्सर कामयाबी नहीं होती इसकी सबसे बड़ी वजह यह भी होती है कि दिमाग में इंतशार रहता है दिल में बेचैनी तरह तरह के ख्याल का आना और अमल के पढ़ने में दिल का ना लगना वगैरह इसके सबाब पर गौर किया गया तो तजर्बा हुआ कि यह मेदे के अंदर खुशकी और कबज़ के सबब गैस बनकर ऊपर को चढ़ता है जिससे दिल व दिमाग में इंतहाई बेचैनी रहने लगती है ना नमाज़ में दिल लगता है ना किसी काम को जी जाता है खसूस ऐसे वक्त में जब के तकरफात का गलबा हो अगर राई के बराबर फिक्र है तो पहाड़ बन कर का तमाम कामों में रकावट का सबब बन जाती है और दिल व दिमाग के इंतजार के सबब अमल बेअसर सबित होता है तो यही वो बातें हैं जब अगर हमारे जिसम में कोई तकलीफ़ कोई दुख बीमारी होती है तो फिर हम किसी तरह का भी कोई अमल करें वो कामयाब नहीं होता सबसे पहले ये जो तकलीफ़ है इसको आपने रफा करना है अगर गर्मी खुश्की है मेदे में तो उसका जो इलाज है वो आपने करना है जैसे अगर आप पान खाते हैं सिगरेट पीते हैं नस्वार रखते हैं तो इन सारी चीज़ों को पहले ख़त्म करना होगा फिर अमल शुरू करना होगा तो दोस्तों ये वो बातें थी जो हमारे अमल को कामयाब नहीं होने देती तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करना है तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में कहता हूँ इस बार भी कहूँगा क्या आपने इस वीडियो को देखा उसके लिए आपका शुक्रिया दुआओं में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़ अल्लाह अल्लासर